Let me show you one fun thing and exciting thing for here, the people who stays in Canada. ये है स्नो स्टॉर्म, लाइक लिटरली पूरा वाइट हो चुका है, यू कैन जस्ट सी इट. अभी था सनी, कंप्लीटली गुड वेदर, द सन वाज आउट, और अभी अचानक स्नोफॉल. सो दिस इज द रियलिटी. और अभी ये मार्च का टाइम है. सो हियर वी स्टे, रियलिटी ऑफ कनाडा, द कैलगरी.